नमस्कार दोस्तों, मैं कंचन इंगवाल, पब्लिक रिलेशनशिप ऑफिसर अनुमीना फाउंडेशन से। आज हम एक महत्वपूर्ण और चिंताजनक विषय पर बात करेंगे, मानव गतिविधियों द्वारा उत्पन्न बाढ़। क्या आप जानते हैं कि हमारे द्वारा की जाने वाली गतिविधियां प्राकृतिक संसाधनों और जीवों पर कैसा प्रभाव डाल रही है? आइए हम इस बड़ी समस्या को समझने का प्रयास करें और तथ्यों की ओर बढ़ें। प्राकृतिक संसाधनों पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ रहा है जलवायु परिवर्तन के कारण। 2020 में आए एक स्टडी के अनुसार भूमि पर गतिविधियों द्वारा उत्पन्न ग्रीन हाउस गैसों के कारण ग्लोबल वार्मिंग में बदलाव आया है, जिसके परिणाम स्वरूप बाढ़, सूखा और अत्यंत जलवायु परिवर्तन हो रहा है। क्रेड सेंटर फॉर रिसर्च ऑफ एपिडेमियोलॉजी ऑफ डिजास्टर की रिपोर्ट के अनुसार लगभग 1.3 ट्रिलियन का नुकसान पूरे विश्व भर में पिछले दशक में हुआ है। हमें समझना होगा कि प्राकृतिक संसाधनों का सही तरीके से प्रबंधन करना हमारे लिए ही नहीं बल्कि आने वाली पीढ़ियों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। हमें सावधानों और जिम्मेदारी के साथ अपनी गतिविधियों को संचालित करना होगा ताकि हम प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण कर सकें। हम सभी को मिलकर काम करना होगा ताकि इस प्रश्न का समाधान ढूंढ सके, क्योंकि यह सभी मानव जाति के लिए एक संकट है। हम सभी को इस परिस्थिति के बारे में समझना होगा और हमारी जिम्मेदारी का आदान प्रदान करना होगा। यह समस्या हम सभी की जिम्मेदारी है और हम सभी को साथ मिलकर इसका समाधान ढूंढना होगा। धन्यवाद।